हेलो एवरीवन, आज अपन पढ़ेंगे अब नॉर्मल लंग साउंड। इसमें फर्स्ट है व्हीजिंग। ये होती है हाई पिच कंटिन्यूस म्यूजिकल साउंड। ये किन में होती है? जिनमें एयर इज मूविंग थ्रू ए नैरो एयरवे, हार्ड ऑन इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन। एग्जाम्पल है अस्थमा इन्फ्लामेशन वाले में होती है। अब सेकंड है क्रेकल्स। ये होती है हाई पिच पॉपिंग साउंड। इसमें होता है एयर इज बीइंग फोर्स थ्रो ए नैरो एयरवे, हियर्ड ऑन इंस्पायरेशन मोस्टली। ये इंस्पायरेशन के टाइम सुनाई देती है। ये किन में होती है? एग्जाम्पल इसके हैं इन्फेक्शन ऑफ ब्रोंकियल्स और एल्वेलाई पल्मोनरी एडिमा ARDS। फिर है थर्ड नंबर पे रोंकाई। इसमें लो पिच रंबलिंग लाइक साउंड होती है। ये किन में होती है? नैरो एयरवे इन ट्रेकिया और ब्रोंकाई, हियर्ड और इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन, ये दोनों में सुनाई देती है। क्लियर्स विथ कफ। इसके एग्जाम्पल हैं COPD, ब्रोंकाइटिस। फिर 4 नंबर पे है स्ट्राइडर। ये होती है हाई पिच्ड व्हीजिंग साउंड। ये किन में होती है? ऑब्स्ट्रक्टिंग ऑफ अपर एयरवे, डिस्ट्रीब्यूट एयर फ्लो इन लेरिंग्स और ट्रेकिया, हियर्ड और इंस्पायरेशन मोस्टली। ये इंस्पायरेशन के टाइम मोस्टली सुनाई देती है। इसके एग्जाम्पल है क्रूप, एपिग्लोटाइटिस, फोरिजन बॉडी इन एयरवे। फिर है 5th नंबर है प्लूरल फ्रिक्शन रैप। ये है हर्स ग्रेंटिंग लेटरली साउंड टाइप की होती है। इसमें फ्रिक्शन ऑफ इन्फ्लाम्ड एंड रफ्ड प्लूरा, हियर्ड ऑन इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन, दोनों में सुनाई देती है। ये ऑफन मिस्टेकन ऑफ कोर्स क्रैकल्स। इसका एग्जाम्पल है रूमेटिक फीवर, TB, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर, चेस्ट ट्रोमा, इसमें ये सुनाई देती है। 6th नंबर है एब्सेंट एंड डिमिनिश साउंड। इसमें इंक्रीज डिस्टेंस बिटवीन लंग्स एंड चेस्ट वॉल, ब्रीथ साउंड लिमिटेड बाई अस्थमा, एम्फाइसीमा, ट्यूमर, कोलैप्स, कंप्लीट ऑब्स्ट्रक्शन, इफ्यूजन, फाइब्रोसिस, इनमें ये होती है। थैंक यू सो मच।